welcome back to your math class. So kids, yesterday we have started our exercise 4.5. Yesterday we have started doing our exercise 4.5. And in this particular exercise, what is the topic here? We are about to do the word problems. ठीक है जी, हम लोग क्या कर रहे थे? हम लोग कर रहे थे, we were doing the word problem. Okay, let me write the date and things. Okay, go. Now, so कल 2 questions हमने कर लिया था और आज हमारी टर्न है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ने के लिए. तो एक्सरसाइज 4.5 में मैं एक एक क्वेश्चन आपसे नहीं करा रही, मैं कुछ कुछ क्वेश्चन आपसे कराऊंगी. क्वेश्चन नंबर 1 and 2 वी हैव ऑलरेडी डन. नाउ मूविंग टुवर्ड क्वेश्चन नंबर 3. सो आई एम गोइंग टू रीड आउट क्वेश्चन नंबर 3. ठीक है, मैं क्या करूंगी, आई एम गोइंग टू रीड द क्वेश्चन नंबर 3. सो क्वेश्चन नंबर 3 इज द स्टूडेंट ऑफ 2 classes आर सपोज टू स्टैंड इन रोज having same number of student, these are 24 and 36 student in the classes. How many maximum number of student will stand in each row? So I want all of you to open page number 50. And read that question once again. Let us try to understand the question. What is the words there in the question? So the question goes like, एक देखो दो class हैं. जैसे आपकी स्कूल में जब असेंबलीज होती थी तो आपको खड़े होने होता था लाइन में, रोज में खड़ा होना होता था. तो भाई दो क्लास है और क्या कहा गया, कंडीशन क्या रखी गई है कि दो क्लासेस हैं और दोनों एक क्लास में 24 और एक क्लास में 36 क्या है, स्टूडेंट्स हैं. एक क्लास में 24 और एक क्लास में 36 स्टूडेंट्स हैं. नाउ नेक्स्ट व्हाट इज रिटन देयर. अब दोनों क्लास जब आपको दे दी है कि एक क्लास में 24 36 स्टूडेंट है, आप बताना है कि भाई नंबर तो सेम नहीं है, 24 36 अलग अलग नंबर है. बोला है कि कैसे लाइन बनाई जाए कि इक्वल लाइन बने और सारे बच्चे एडजस्ट हो जाए. अच्छा, नाउ है एक चीज़ और, हाउ मेनी मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट विल स्टैंड इन ईच रो. मैक्सिमम वर्ड का यूज किया गया, सो व्हाट यू विल बी डूइंग इन दिस क्वेश्चन, इफ द वर्ड मैक्सिमम इज यूज्ड हियर, व्हाट यू विल बी डूइंग इन दिस क्वेश्चन, मैक्सिमम का यूज किया गया, दैट मीन्स आपने क्या करना है, you have to, what you have to do, you have to find the HCF. देखो HCF इससे समझना कि HCF में क्या होता है, highest होता है, और maximum में क्या है, max. तो आपको maximum किसी भी question में अगर आपको maximum नज़र आता है तो most probably वहाँ पर आपने क्या करना है, you have to solve that question, you have to find out HCF, you have to find out HCF. Okay guys, fine. So, let us start doing this question, okay? So, the question is the student of 2 classes. So, the number of students in the first class equals to? Okay, I'm going to start the solution. Will I start from here? Yes. Okay. This is question number 3. So, number of students. Number of students in first class, first class equals to कितने थे वो लिखेंगे. Next, number of students in second class. In another class या second class also you can write. ठीक है, दोनों class में जितने बच्चे हैं, first of all you have to write two them. ठीक है, सबसे पहले आप वो लिख लेंगे. So 24 and 36 कितने बच्चे हैं, पहली class में हैं हमारे 24 बच्चे, अगली class में हैं 36 बच्चे, 24 और 36. ठीक है, so required number of student in a row equals to required number of students in a row equals to HCF of 24 and 36. HCF of 24 and 36. अभी क्या करना है,
24 और 36 का आपने क्या करना है, यू हैव टू फाइंड आउट द HCF. इन दोनों नंबर का आपने HCF फाइंड आउट करना है. कम ऑन, फाइंड आउट द HCF. डिवीजन मेथड, यस, यूज डिवीजन मेथड टू फाइंड आउट HCF. Have you got the answer? Okay, guys. See, ma'am is not going to help you in each and every question. Some of the question you have to solve yourself in this exercise also. I'm not going to solve each and every question. Some of the question you guys have to take care yourself only. ठीक है, सारा question मैम नहीं help कर रहा है आपकी. Okay. Let us solve. Now 24 and 36 and we are planning to solve it by the division method. हम किससे plan कर रहे हैं, हम plan कर रहे हैं कि इस question को हम solve करेंगे division method. So let us start. So 24 and here 36. कितनी बार लेके जाओ, obviously one time solve करो, कितना आया 12 and 24. Now what happened? Khatar? Got it? What will be the answer? 12. And what will be the final statement? Write down the final statement, then we will be moving toward the next question. Okay, guys. Now, so we can write that 36 number of we can write maximum number of students will stand in each row is 36. Yeah, we can write 36 students. 36 students. Can stand. In each row. Okay, guys. Now, note it down. Do this question, then we will be moving toward the next one. Complete this question, then we will be moving toward the next question. Okay, I'm sorry, my bad. 12 will be here. I have written 36. 12 will be here. 12 students can stand in each row, right? Yes. 12. Okay. Now, let us move toward the next question. Next question is, a shopkeeper sold mathematics books for rupees 108 on Monday and rupees 84 on Tuesday. What can be the maximum price? What can be the maximum price of each book? एक book की price कितनी हो सकती है? दो, देखो बोला Monday को एक Monday को maths की book बेची and Tuesday को 84 rupees की book बेची, ठीक है? तो maximum price of each book कितनी होगी? Maximum आ गया, then that means what? What we have to do? We have to solve this question by HCF method, right? So solve करो. Okay, now let us start.
योर क्वेश्चन इज, शॉपकीपर सोल्ड मैथमेटिक्स बुक्स फॉर रुपीज ही। चलो क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं। What we can write, amount of books sold on Monday equals to and amount of books sold on Tuesday equals to. Yeah, we can write cost of books sold on Monday equals to. So let's go for cost. Cost of books sold on Monday equals to, then the next will be Monday को कितनी बुक बेचने की बात हो रही थी, कितने की बुक बेचने की बात हो रही थी, 108 रुपीज 108। Tuesday को कितने की बुक बेचने की बात हो रही थी, 84 रुपीज, कितनी की बुक, 84। ठीक है, ओके। व्हाट विल बी द मैक्सिमम प्राइस ऑफ ईच बुक्स इक्वल्स टू, मैक्सिमम प्राइस ऑफ ईच बुक इक्वल्स टू एचसीएफ ऑफ 108 and 84। Okay guys, let us solve. So let us find out the HCF of the two number. Chalo, find out the HCF, come on. Okay guys, come on. I hope all of you have got your answer till now. ओके, लेट अस सॉल्व। कितने टाइम लेके जाएंगे, टू टाइम्स में ज्यादा हो जाएगा, वी विल बी कैरिंग इट वन टाइम ओनली। ठीक है, सो लेट अस कैरी वन टाइम 84 24। ठीक है, नेक्स्ट 84। चलो भाई आगे बढ़ो।
कितनी बार लिख के जाए, 24 2 48, 24 3 का जाएगा 2 वो है। ओके तो 24 3 72 12। नाउ वी आर लेफ्ट विथ 12 एंड 24 ओनली। तो 12 की टेबल में 24 टू टाइम है। लेट अस सबट्रैक्ट एंड सो वी हैव गॉट 12 एज अवर आंसर। ठीक है, अवर आंसर विल बी 12। हमारा आंसर क्या आ गया, 12 विल बी अवर आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। दैट मीन्स हर एक बुक की प्राइस कितनी रही होगी, 12 रुपीज़ रही होगी। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं व्हाट कैन बी द मैक्सिमम प्राइस ऑफ ईच बुक। सो ₹12 कैन बी द मैक्सिमम प्राइस फॉर ईच बुक। तो हम लिख सकते हैं ₹12 कैन बी द मैक्सिमम प्राइस ऑफ ईच बुक। ओके चलो मूव अहेड कर लो इस क्वेश्चन को, फिर आगे चलते। देखो मैक्सिमम अगर आपको दिखे देन व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू डू द एचसीएफ। ठीक है, नाउ द नेक्स्ट वी विल बी डूइंग क्वेश्चन नंबर 5। सो फर्स्ट ऑफ ऑल कंप्लीट क्वेश्चन नंबर 4। ओके गाइस, सो मैम इज गोइंग टू इरेज द बोर्ड नाउ सो दैट वी कैन मूव टुवर्ड द नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 5। रीड द क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 5 इज फाइंड द लीस्ट नंबर। लेट मी राइट द क्वेश्चन फॉर यू गाइस। क्वेश्चन नंबर 5 इज find the least number which is exactly divisible by नाइन ट्वेल्व एंड एटीन। फाइंड द लीस्ट नंबर विच इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाई 9, 12 एंड 18। वो छोटे वो सबसे छोटा नंबर बताओ जो कि 9, 12 और 18 से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाए, डिवाइड हो जाए। देखो यहाँ पे इन्होंने डायरेक्टली आपसे नहीं पूछा है। पहली बात, इस क्वेश्चन में दो हिंट हैं, हम लेते हैं हिंट, समझते हैं। सबसे पहले जब हमें पता है कि मैक्सिमम की बात जब की जाएगी तो वी हैव टू फाइंड आउट द एचसीएफ। सिमिलरली यहाँ पे क्या बोला है, लीस्ट बोला है। लीस्ट लीस्ट मीन्स व्हाट यू हैव टू डू। लीस्ट अगर आपके क्वेश्चन में मेंशन है देन व्हाट यू हैव टू डू, आपने क्या पता करना है, एलसीएम, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। अब यहाँ पे बोल भी कुछ ऐसा ही रहा है कि वो सबसे छोटा नंबर बताओ जो कि इन तीनों नंबर से एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाए। तो भाई इनका जो सबसे पहला मल्टीपल होगा, जो इनके टेबल में सबसे पहले आएगा, वही तो इनसे कम्प्लीटली डिविजिबल होगा। चलो एक एग्जाम्पल के तौर पर समझाती हूँ, अभी करना नहीं है, अभी खाली क्वेश्चन समझो। मान लो मैंने 9 का टेबल लिखा, 9, 27, 36, 45, so on. 12 का टेबल लिखा, 12, 24, 36, 48, 60 and so on. Similarly, let me write table of 18 equals to, ठीक है, 18, 36,
नेक्स्ट क्या होगा बताओ, 18 थ्री जा 54, ओके एंड सो ऑन। अब देखो यहाँ पे क्या बात हो रही है, तुम बताओ कौन सा वो पहला नंबर है जो कि तीनों के टेबल में आ रहा है, वो कौन सा पहला नंबर है जो कि 9 के भी टेबल में आ रहा है, 12 में भी आ रहा है और 18 में भी आ रहा है। तो देखो सबसे पहला नंबर है 36, इधर भी इधर भी इधर भी 36 जो है वो तीनों के तीनों टेबल में आ रहा है, ठीक है, वो तीनों के टेबल में आया, दैट मीन्स हमारा आंसर क्या है 36 है। और ये हमने किया क्या है, ये हमने कॉमन मल्टीपल मेथड से एलसीएम ही तो निकाला है ना, सबसे पहला नंबर जो कॉमन आ रहा है वो हमने ले लिया। चलो अब इसको डिवीजन मेथड से लेट अस सॉल्व। तो हमें क्या करना है, जब भी ऐसा क्वेश्चन से पूछा जाए कि फाइंड द लीस्ट नंबर वो सबसे छोटा नंबर, फाइंड द लीस्ट नंबर विच इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाई 9, 12 एंड 18। अगर हमसे ऐसा कोई क्वेश्चन पूछा जाता है कि 9, 12, 18 से डिवाइड होने वाला वो सबसे छोटा नंबर क्या है, या किसी भी नंबर से पूछा जाए, तो आपने क्या करना है, यू हैव टू फाइंड आउट द एलसीएम ऑफ दैट नंबर। यू हैव टू डू व्हाट, यू हैव टू फाइंड आउट द एलसीएम ऑफ दैट नंबर। सो लेट अस राइट द आंसर। लीस्ट नंबर, ओके लेट्स लीव इट, लेट्स नॉट राइट द स्टेटमेंट, लेट अस कम टू द सॉल्यूशन डायरेक्ट। एलसीएम ऑफ 9, 12, 18। नाउ पता करो भाई 9, 12 और 18 का एलसीएम, 9, 12, 18 का एलसीएम पता करिए बाय डिवीजन मेथड, यूज द डिवीजन मेथड टू फाइंड आउट द आंसर। किससे स्टार्ट करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे 2 से, 9 नहीं आता, 12 6 टाइम्स में, 18 9 टाइम्स में, 9 3 9, अभी 3 से 3 1 3, ओके नेक्स्ट इज व्हाट, एलसीएम ऑफ 9, 12 एंड 18 इक्वल्स टू, एलसीएम ऑफ 9, 12 एंड 18 इक्वल्स टू 2 into 2 into 3 into 3 3 3 is 9 to the 18 to the 36 is the right answer. Your right answer is what? 36. 36 is what? 36 is the right answer. Okay, now complete this question. So 36 is the least number which is exactly divisible by 9, 12 and 18. So this we can write, let us write this out. ठीक है, ये हम लिख सकते हैं, नाइन ट्वेल्व एंड एटीन
Now next we will be moving toward the next question, that is question number 8. Question number 6 and 7 I am leaving you for you guys to do yourself. So I am moving toward question number 8. Next question is, 3 bells rings at an interval of 15, 20 and 30 minutes. 3 bells rings at an interval of 15, 20, 30 minutes. If they all ring together, at what time they will ring next? ठीक है? 3 bell है, वो एक interval पे, जैसे 15 minute पे first bell, ठीक है? अगर suppose करो कि ये 3 bells हैं, और इन bells में क्या हो रहा है? ये 15 minute, ये next क्या है? 20 minute. और ये नेक्स्ट 30 मिनट पे रिंग कर रही, मतलब अभी से 15 मिनट बाद ये रिंग करेगी, अभी से ये 20 मिनट बाद रिंग करेगी, और अभी से ये 30 मिनट बाद रिंग करेगी. तो कौन सा ऐसा टाइम होगा कि ये एक साथ रिंग करेंगे? इफ दे ऑल रिंग एट 11 AM टुगेदर. अभी 11 बजे ये तीनों बेल क्या हुए थे? एक साथ रिंग किए थे. 11 AM पे ये तीनों बेल एक साथ रिंग किए थे. नेक्स्ट किस टाइम पे ये एक साथ रिंग करेंगे, ठीक है? कितने मिनट्स बाद, तो वो हमें क्या पता करना है, वो कितने मिनट्स बाद वो रिंग करेंगे. तो व्हाट वी विल डू, वी विल फाइंड आउट द एलसीएम. क्योंकि देखो सबसे पहला करीबी नंबर पूछा है, उस नंबर के बाद वो रिंग करेंगे. लेट अस डू. चलो इस क्वेश्चन को भी टेबल मेथड से समझते हैं. तो ये जो बेल थी ये सबसे पहले रिंग की, मतलब 15 मिनट वाली बेल देखते हैं. 15 मिनट, 30, 45, 60, 75, 15 वाली, मतलब 15 मिनट वाली बेल. 20 मिनट वाली बेल का भी समझो, तब की 20, 30, 60, सॉरी, थोड़ी सी गलती हो गई. 20 मिनट वाली बेल कब कब रिंग की? 20 पे की, देन की 40 पे, देन 60 पे, फिर 80 पे की, और उसके बाद करती रही होगी. देन आते हैं 30 मिनट वाली बेल पे. 30 पे की, फिर वो 60 पे की, 90 पे की, 120 पे की, एंड सो ऑन. कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि जो पहली बेल थी 15 मिनट वाली बेल थी, वो पहले देखो 15 मिनट के बाद की, अब क्या करेगी? अगले 15 मिनट, मतलब 30 मिनट के बाद करेगी, फिर उसके 15 मिनट बाद करेगी. देखो यहाँ पे 15 का टेबल हो गया. सेम गोज फॉर 20 मिनट वाली बेल भी. 20 मिनट वाली बेल की अब 20 पर रिंग की, फिर 40, फिर 60, फिर 80, ठीक है? सिमिलरली 30 वाली बेल, 30 मिनट पर रिंग की, फिर 60 पे की, फिर 90 पे की, 120 पे की. तो देखो कोई कॉमन नंबर है कि एक टाइम जिस पे तीनों साथ में कर रहे हैं? हाँ, एक कॉमन नंबर है 60. अभी से 60 मिनट के बाद ये भी रिंग करेगी, ये भी रिंग करेगी, और ये भी रिंग करेगी. तो 60 मिनट बाद क्या होगा? ये तीनों बेल एक साथ क्या करेंगे? रिंग करेंगे. तो अभी जब लास्ट अगर 11 बजे किया था, और अभी अब अगला 60 मिनट बाद करेगी, मतलब 1 आवर बाद करेगी, तो नेक्स्ट का भी रिंग करेंगे. 12 noon पे ये बेल क्या करेंगी? एक साथ दोबारा से क्या करेंगी? ये बेल रिंग करेगी. देखो 60 पर रिंग की, मतलब अगले एक घंटे के बाद वो फिर से साथ में रिंग करेगी. तो 11 बजे जब रिंग की है, तो अब अगला कब रिंग करेंगी? अगला ये बेल रिंग करेगी कितने बजे बाद? 11 से 1 ज़्यादा. ये 1 क्या है? 1 आवर. 60 मिनट है, तो 60 मिनट को वी कैन राइट ना 1 आवर. तो 60 मिनट प्लस 1 आवर, 60 मिनट प्लस 11 आवर प्लस 1 आवर, 12 मिनट. 11 बजे रिंग की थी, अभी 60 मिनट बाद रिंग करेगी, मतलब एक घंटे बाद. तो अब अगली कब रिंग कर रही है? 12. अब ये क्वेश्चन मैं कल फिर से एक बार समझाऊंगी. अभी मैंने ये हिंट कर दिया इस क्वेश्चन को करने का. एलसीएम निकलेगा, इतना तो क्लियर है. एलसीएम निकालो, इस क्वेश्चन को करो, और नहीं आता है तो कल की वीडियो में मैम फिर से सेम क्वेश्चन आपसे करवाएंगे. ओके सो गाइस, दिस इज इट फॉर टुडे. ठीक है, एंड हियर वी हैव कंप्लीटेड दिस चैप्टर ऑफ आवर्स.
Now the next chapter we will be starting is fraction. Okay, so ma'am will be meeting you in next class. Bye.